गाइस वेलकम इन पूरू वॉल किलर यूट्यूब चैनल। आप सबका बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। और आज हमारा चैलेंज का 93 डेज़ है और डे 1 से मेरी मम्मी दिखा रही है कैसे पोल्ट्री फार्म किया जाता है, कैसे मुर्गा मुर्गी को रखा जाता है फार्म में, क्या खाना देने का है, कितना बजे देने का, एक दिन में कितना बार देने का है। ये देखिए गाइस मेरी मम्मी सिखाते रहती है पोल्ट्री फार्म में। और आज हमारा पोल्ट्री फार्म में टोटल 10 मुर्गा मुर्गी हो गया है और सब कोई देखिए बहुत भूखा है। तो अभी चावल मिला है सुबह का।